ये देखो 2 महीने पहले साइड कंप्लीट करी थी। हर साइड में हमारे साथ ऐसा ही होता है, प्लम्बर कुछ ना कुछ ऐसा गड़बड़ कर देता है, सारी टाइलों में वो पानी आ रहा है, पूरी फिटिंग लीक हो रही है इनकी। टाइलों के बीच में वो पानी, जॉइंटों में वो पानी। पता नहीं जब ये लोग काम करते हैं कहाँ ध्यान रखते हैं, बस जल्दबाजी में पैसा लिया और मालिक लोगों को विश्वास रहता है। अभी सारी टाइल तोड़ दी, हमारा काम बढ़ा दिया इन्होंने। ये प्लम्बरों को क्या करना चाहिए भाई, कमेंट करके बताओ। ये सारा हर साइड पे ऐसे ही काम फैला के रखते हैं।